हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल हर्ष ब्लॉग। तो आज का वीडियो होने वाला है एक स्पेसिफिक टॉपिक पे। आप मेरा पिछले वाला वीडियो देखा होगा तो आपको पता होगा कि मैंने एक एच कैम खरीदा था। तो एच कैम का यूजुअली प्रॉब्लम वही होता है कि विंड नॉइस जब भी एच कैम ओनर मोटो ब्लॉगिंग करते और जब विंड में शूट करते कुछ चीज़ें, तो बहुत सारा विंड नॉइस उन्हें मिलता है और क्रिस्टल क्लियर आवाज़ भी नहीं आती उस टाइम पे। तो ये वाली परेशानियाँ मुझे भी काफ़ी आ रही थी। जब भी मैं मोटो ब्लॉगिंग करते टाइम बातें करता था तो बहुत सारे विंड नॉइस आती थी, इससे आवाज़ मेरी कम कम और दब के आती थी। मतलब मैंने बहुत सारे यूट्यूब पे भी वीडियोस देखे, उसमें बहुत सारे यूट्यूबर्स ने बोला है कि माइक को रैप करो, पहले पॉलीथीन में ऐड करो, फिर इलेक्ट्रिक सेलो टेप से उसको पूरा पैक कर दो, फिर यहाँ ये करो वो करो। बहुत सारी चीज़ें हैं, पर इस वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वैसा कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं होगी। आपको आपको बस करना है जो मैं बताऊंगा। ठीक है। तो पहले फटाफट मैं आपको मेरा हेलमेट दिखाता हूँ और आगे के स्टेप्स मैं आपको वही बताऊंगा। चलिए। तो ये वाला है मेरा स्टड का थंडर हेलमेट, आप देख सकते हो। तो ये वाला मेरा स्टड का थंडर हेलमेट है जिसके ऊपर मैं माइक लगाऊंगा और इससे अपनी विंड नॉइस भी बहुत सारी कम हो जाएगी। तो मैं आपको आगे स्टेप्स बताऊंगा कि कैसे आप फॉलो कर सकते हो विंड नॉइस कम करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आपको बहुत कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे आपको माइक लगाना है और यहाँ से जो इसका पूरा वायरिंग है ना, वो जो आपका पैड रहता है ना, वो पैड रिमूवेबल रहता है, उसके पीछे से लेके आना है पूरा राउंड करके। और बस ये वाला पार्ट दिख रहा है आपको, ये वाला पार्ट है ना इसका, तो इसके अंदर आपको बस वो वाला माइक डालना है, जो माइक मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये वाला सेक्शन है ना, देखो मैंने यहाँ से, आप पीछे से भी ले सकते हो, डायरेक्ट पीछे से यहाँ से वो इसके अंदर जाएगा। मैंने यहाँ से लिया था, तो यहाँ से बस ये वाला सेक्शन है ना, इसके अंदर आपको माइक डालना है, यहाँ पे माइक रखना है। अभी मेरा माइक है यहाँ पे, ये वाली पोजीशन, ये यहाँ पे मेरा माइक है, जो मैंने यहाँ जो मैंने यहाँ से पूरा राउंड लेके वहाँ से डायरेक्ट अंदर डाला है उसके। तो इससे क्या होगा कि ये वाली पैडिंग और ये वाला सब सपोर्ट रहेगा, इससे विंड नहीं आएगी अंदर और नॉइज़ भी नहीं होगा इसकी वजह से। तो बस इतना ही करना है आपको, बहुत सारा कुछ रॉकेट साइंस नहीं है। और माइक के ऊपर भी कुछ नहीं लगाना आपको। मैं एक बार दिखा देता हूँ माइक भी मेरा, तो आप माइक भी देख सकते हो। ये नॉर्मल मैंने पहले जो R&D की थी तब ये लगाया था, रुई लगाई थी, तो ये वाली रुई से वैसे चिपकी है बस, बाकी उसको कुछ नहीं करना है। और जो ये मैंने यूज़ किया था, मैं इसको बस ऐसे लगाया है। और लगाने के बाद कुछ ज़्यादा चीज़ें नहीं करनी है, यहाँ से सिर्फ आप यहाँ से अंदर इसे रख दो, यहाँ पे मैं उसे रख दूँगा। अभी मेरा माइक यहाँ पे है, यहाँ पे मेरा माइक रखा है मैंने, जो मैंने यहाँ से इसके अंदर से डाला था। और अब आप बिफोर और आफ्टर वाला डेमो देख ही सकते हो। अभी यहाँ पे बहुत ज़्यादा विंड है, यहाँ पे पता चल सकता है। Let's go guys. Hey guys, welcome back to my YouTube channel Harsh Vlogs. So first of all, happy Republic Day to all of you. एंड सेकेंड थिंग, मैं भी मेरा माइक टेस्ट करने के लिए बाहर आया हूँ, जो कि एच जे कैम का जो विंड नॉइस होती है वो बहुत सारे एच जे कैम ओनर्स को दिक्कत देती है। जब भी वो माइक कनेक्ट करते हैं तो उनको विंड की प्रॉब्लम आती है। तो मैंने एक सोल्यूशन निकाला था, एक पोजीशन सेट की थी, वहाँ पे हम हेलमेट में हम वहाँ पे रख के मोटो व्लॉगिंग कर सकते हैं और उसमें कोई दिक्कत भी नहीं आएगी।
तो यहाँ पे अभी हम ये वाले पैच में चेक करेंगे कि अभी देखो अभी स्पीड कितनी है 35 है। तो लेट्स गो 50। हट जाओ अंकल। 45, 50, 60, 70, 73, 74, 76, 77, ये जंप 77, 70, 80, 90, 95, 96। इतना तो काफ़ी है। 96 पे गाड़ी चला के कोई व्लॉग नहीं करता, पर फिर भी हम टेस्ट कर रहे हैं कि विंड नॉइस आ रही है क्या नहीं। मतलब सब चीज़ें करके देखी मैंने, तो फिर फाइनली ये वाला आउटपुट मिला है मुझे। मतलब ये जब यूज़ किया तब तो इस मेहनत के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब तो ज़रूर बनता है। सो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।